आऊज़बलशाजीम बसम्लर ख़्विन हज़रा अल्लामकम मैं आप सब को आई पी सी कैनेडा की जानब से यहाँ हॉल में ख़ुश आमदीद कहता हूँ आज का दर्स आई पी सी कैनेडा की ताउन से आप सब के सामने पेश किया जाएगा जिसका है अलन क्या कहता है सात आसमान सात ज़मीन और सात समंदर के बारे में सबाव समावत वल अर्थ वल बहार इंग्लिश में द सेवन स्काइज सेवन अर्थ एंड सेवन सीज़ इससे पहले कि हम लेक्चर का आगाज करें मैं लेक्चर के हवाले से कुछ ज़रूरी हिदायत से आपको आगा करना चाहता हूँ उन ख़ीन हजरात के लिए जो हमारे लेक्चर्स में नए हैं आप सबको यहाँ पर एक किताबचा फ़राहम किया गया है जिसको जब आप खोलेंगे तो उसमें सीधे हाथ पे कुरानी आयात हैं और उसके सामने उल्टे हाथ पे उर्दू में उनका तर्जुमा। जिन आयात के ऊपर शेख साहब आज ये दर्स मबनी है उनका अगर आप बुकलेट के एंड में चले जाएँ अख्तित पर तो आप देखेंगे वहाँ पर कुछ जोग्राफाई नक्शे हैं इन नक्शों का इस्तेमाल करते हुए शेख साहब इन कुरानी आयत की वजाहत करेंगे आपको एक पर्चा और पेंसिल भी फ़राम किया गया है तो अगर कोई किसी के जहन में कोई सवाल आता है तो वो काइंडली उस पर नोट कर लीजिए और आप लेक्चर के अख्ताम पर सवाल जवाब के सेशन में अपना सवाल की वजाहत शेख साहब से हासिल कर सकेंगे इसके अलावा उस पर्चे पर काइंडली जिस सीक्वेंस में शेख साहब आयात के रेफरेंसेस बताएंगे आप उसको सीक्वेंस में अपने पास नोट डाउन भी कर लीजिए अब मैं शेख साहब को दावत दूंगा कि वो यहाँ आएँ और लेक्चर का आगाज करें जिसका है समावत वल अर्थ वल बहार इंग्लिश में द सेवन स्काइज़ सेवन अर्थ एंड सेवन सीज़ और उर्दू में सात आसमान सात ज़मीन और सात समंदर मैं पना मांगा हूँ अल्लाह की शैतान रजम की वजह विषे बसमीम अल्लाह के नाम के साथ जो नेहद मेहरबान रहम करने वाले हैं इससे पहले के ये मौजू जो है सात आसमान सात ज़मीन और सात समंदर ये कुरान मजीद में लिखा हुआ है जब मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया तो जब ये जिक्र आया मेरे सामने तो मैं तो एक ही आसमान देख रहा हूँ एक ही आसमान नज़र आ रहा है आपको समंदर भी अगर आप देखें तो एक पानी का इस पूरा पोर्शन है वो एक ही है पूरा पोर्शन समंदर एक ही लगता है वो लेकिन हम उसको कैसे सात समंदर समझेंगे वो तो आप लेक्चर देखेंगे कैसे हम सात आसमान को सात आसमान कैसे समझें ये हमको देखना है और फिर सात ज़मीनें कैसी हैं ये भी लिखा है कुरान में सात ज़मीन है तो बहुत अरसे मैं इसके इसके अंदर मैंने तहकीक नहीं की नाम इसकी तवज्जो दी ये समझते हुए कि देखिए कुरान मजीद में बहुत सारी आयात ऐसी हैं जो साइंस से कनेक्टेड हैं अब ये समंद, समंदर साथ कैसे हैं उस, उस पर समंदर के जो लोग समंदर में जो रिसर्च करते हैं वो उसको रिसर्च करें और मायने मालूम करें वो क्या चेक करें साथ कैसे हैं इससे ज़मीन साथ कैसे हैं वो जो ज़मीन को जानते हैं ज़मीन के बारे में जानते हैं वो कोशिश करें ये सात आसमान कैसे हैं वो जो स्पेस में ट्रैवलिंग कर रहे हैं ये लोग कर रहे हैं ये इन लोगों का काम है ये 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 वो कर सकते हैं तो मैं एक आम आदमी ये ज़रूर है कि मैंने थोड़ा सा अरसा मर्चनेवी में गुजारा है तो मर्चनेवी में ये होता है कि हम ये जो सितारे होते हैं चांद होता है सूरज होता है इनसे हम आ, समझ के अपना अपना कोर्स जहाज चलाते हैं तो थोड़ा बहुत मुझे इस स्पेस की इस टाइम की मुझे थोड़ी इल्म हो गया नॉलेज हो गई लेकिन प्रैक्टिकली कैसे होगा वो मुझे इतना नहीं था लेकिन अल्लाह ताला की आयत की वजहत पे गौर करने से कुछ बातें सामने आई मेरे तो वो मैं पेश कर दूँगा वो साइंस को आज तक किसी ने ऐसा नहीं पता ये समंदर सात आसमान सा, सा, कैसे वो साइंस को प्रूफ डिस करके दिखाए जो मैं बैन करूँगा आप और आप लोग खुद वेरीफाई करेंगे अपनी आँखों से तो कुछ पेपर्स मैंने यहाँ लगाए हुए हैं लेक्चर के एंड में बताऊँगा उसको उसको मैं समझाऊँगा लेकिन देखिए साइंटिस्ट नहीं हूँ मैं वो आपको एक जैसे कि लेमेन के ऐसे ले से मैं आपको समझा सकता हूँ इन आपको समझ में भी आ जाएगा बुक के अंदर पेज जो लगे हुए बाद में तो ये तो बताना था अच्छा देखिए एक दुनिया में क़ुरान मजीद में मुल्कों के नाम नहीं हैं जैसे पाकिस्तान है बांग्लादेश है सऊदी अरेबिया है तो अल्लाह ने हमेशा इसको ज़मीन का अर्ज सिर्फ एक आध दो जगह जैसे रूम रूम का तो वो एक ज़मीन का हिस्सा है अर्जल मुकद्दस का वो एक ज़मीन का हिस्सा है या एक जगह का मिस्र हाँ मिस्र वो भी ज़मीन का हिस्सा है तो अगर आप ऐसे देखेंगे तो ऐसे अल्लाह ताला ने जो नाम लिए वो तो चेंज नहीं हो रहा है मिस्र चेंज नहीं होगा आपका ये मुकद्दस चेंज नहीं होगा और रूम चेंज नहीं होगा इस तरह के और भी हैं मदियन है और मक्का है तो ये कुछ कुछ लफ्ज़ हैं जो कभी चेंज नहीं होंगे ता क़यामत तक लेकिन ज़मीनों के नाम चेंज होते रहते हैं जैसे इंडिया से पाकिस्तान बन गया बांग्लादेश बन गया तो अल्लाह ताला ने ये नाम को अहमियत दी थी ज़मीन के हिस्से की बात की है जब आप ज़मीन कहते हैं तो उसके हिस्से भी हैं ज़मीन के और उसके अंदर मुखलिफ ममालिक हैं आज से सौ साल पहले चले जाएँ तो बिल्कुल नक्शा के नाम पर कुछ और है उससे सौ पी। तो ऐसे तो बिल्कुल फिर ज़मीन ज़मीन है समझे वो नाम कोई जानता भी नहीं आज से सौ साल दो सौ साल पहले जो ज़मीन का नाम था उसके अंदर कंट्री से जो भी नाम थे कुछ और था तो ये सौ सौ दो सौ साल के अंदर बदल रहा था एक वक्त आता कुछ भी नहीं जानते आप कि पहले इसको क्या कहा जाता था एक मुरवजा चल रहा है कि साहब इंडिया यहाँ पर यह कहलाता था हिंदुस्तान कहलाता था उससे पहले क्या कहलाता था तो ये, इस तीस अल्लाह तारा ने किसी भी मुल्कों के नाम नहीं दिए इसके मायने ये कि जो अल्लाह ताला ने चांद पांच नाम दिए वो आपको नजर आएंगे मदिन नजर आएगा मदीना नजर आएगा मक्का नजर आएगा मिस्र नजर आएगा और रूब नजर आएगा अदर मुकद्दस नज़र आएगा ये सब आपको नज़र आएंगे और ये इसलिए मैं बता रहा हूँ कि इस तरह पूरे सात तो नहीं दिए लेकिन इस तरह ज़मीनों के नाम दिए हुए अच्छा इसी तरह देखिए आसमान में प्लैनेट्स होते हैं कौकब कहते हैं कौकप प्लैनेट को और स्टार होते हैं जिसे कहते हैं नजम नजम अरबी में कहते हैं स्टार्स नजूम बहुत सारे स्टार्स नजम सिंगुलर कवा के मतलब तो बहुत सारे प्लैनेट्स और बहुत सारे स्टार्स का भी जिक्र है कुरान में और वो पूरे आसमान में फैले हुए हैं तो उसके भी नाम जो है ना वो ज़रूरी नहीं कि वो जो नाम हमने रख दिए वो वही रहेंगे वो कभी कुछ हो सकता है मगर तो आज भी नाम हैं उनके जैसे हमने सूरज तो अल्लाह ने बता दिया उसका नाम सूरज है चांद है अब सितारों के नाम इंसान ने रखे हुए और फिर हमने हमारी हद नज़र आँख जो देख सकती है वो हमें नज़र आती है ये चांद नज़र चांद नज़र आता है सूरज नजर आते है। कुछ हैं कुछ प्लान्स भी रात को देखें आपको सितारे भी नजर आते हैं लेकिन फिर हमने वो मशीन लगाई है टेलीस्कोप लगाया हुआ है फिर उससे हम और ज़्यादा देख सकते हैं जितना हम देखते जाते हैं उतना ही हमारा आसमान में ना प्लान्स और स्टार्स भरते जाते हैं मतलब आसमान का दिखाना का मुझे बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बहुत अनलिमिटेड uh, चीज़ें हैं ये सब इनमें कोई हद नहीं है समझ लें आप और बहुत से ऐसे ऐसे हैं अभी गैलेक्सीज हैं और वो चीज़ें जो अभी हमें रिसर्च कर रहे हैं अभी तो तक टेलीस्कोप से बड़े बड़े स्कोप से जिस चाह रहे हैं कि हमें पता चल जाए, जाए तो ये तो मैंने आपको थोड़ा सा बताया